जय बाबा बर्फानी। इस वर्ष अगर आप बाबा जी की यात्रा पर आ रहे हैं हेलीकॉप्टर से, तो बता दूं आपको, आप चाहे बालटाल से आए चाहे आप पहलगाम से आए, आप उतरेंगे कहाँ पर? पंचतरनी। और वहाँ डिस्टेंस जो आपका है होली केव का पंचतरनी से, वो है 6 किलोमीटर का, जिसको पूरा करने के लिए या तो आप पैदल जाएंगे, या आप घोड़ा करेंगे, या फिर आप पालकी करेंगे। घोड़े की बात करेंगे तो वो आपको 1.5 किलोमीटर पहले उतार देगा, क्योंकि आगे उनको जाने की अनुमति नहीं होती। तो इस केस में आपको 1.5 किलोमीटर पैदल चलना होगा। वहीं पालकी की बात करेंगे तो बिल्कुल वो लेके जाएगा एंड टू एंड, इसको 4 लोग कैरी करते हैं। आपको सिर्फ एक स्टेप चढ़ना है और बाबा जी के दर्शन करने हैं और नीचे आ जाना है। तो ये है अपडेट उनके लिए जो हेलीकॉप्टर से प्लान कर रहे हैं जाने का। कोई डाउट अगर रहता है तो मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। चैनल पर अगर आप नए हैं तो ऐसे यूजफुल कंटेंट के लिए सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा और लगाइए हाजिरी। हर हर महादेव।